एक पुराना ले उधर नाश्ता लेने को। अच्छा भैया एक पेड़ा पकड़ के ये पेड़ लग के लग रहे हैं ये क्या यार ना क्या फायदा कोई तो बैठ रहा हूँ ऑनलाइन तरफ मांग लियो जब तक चल उतार यार अरे मारे में है मारो वीडियो
जल्दी जा बनाओ छोड़ दे हैं ऐसे रखिए ऐसे ठीक है लस्सी बनाना लाएंगे यार भाई गिलास देना लस्सी का तीन रोटियां दो का नाश्ता लस्सी भी है भजने दो फाड़ रहे हैं 270 रुपए चार बड़ा ना था ऐसा है लावा ऊपर भैया ठीक है मैंने को क्या मैंगो पर बाहर ले गए इतना मत मैंगो पर ठीक है उससे बढ़े ना लग रहा है चला जाओ उधर मर्जी है 8 होगी 12 आ रही गाया तो जान के मक्खन 12 रुपये साथ जरूर ये भी चल रही है ये अब अगले हफ्ते चलेगी भाई काट 20 रोटी रोटी भाई नहीं करनी और 2 पराठे भाई चलो मैं बाहर चकना तीन रोटियां दो का नाश्ता लस्सी नहीं भजने 2 फाड़ रहे हैं 270 रुपए